नमस्कार दोस्तों, स्वागत है आप सभी का हमारे YouTube चैनल थैंक्स एजुकेशन में। दोस्तों, जैसा कि आप सभी को पता है, आज हमारा रेशो एंड प्रोपोर्शन अनुपात समानुपात का आज हमारा दूसरा क्लास है और आज हम टाइप डी पर बात करने वाले हैं। टाइप डी पर किस किस प्रकार के क्वेश्चन बनते हैं उन्हें देखते हैं। और जिस किसी विद्यार्थी ने हमारा पुराना वीडियो नहीं देखा वो चैनल पर विजिट कर हमारा पुराना वीडियो देख सकता है। और जो हमारे थैंक्स एजुकेशन फैमिली का सदस्य बनना चाहता है वो चैनल को सब्सक्राइब करें। जरा देखना क्वेश्चन किस किस प्रकार के इस पर बनते हैं। क्वेश्चन नंबर 1, यदि ए अनुपात बी 2:3 है, ठीक है भाई, बी अनुपात सी 4:5 और सी अनुपात डी ये 6:7, ठीक है भाई। तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का आपको क्या निकालना, मान निकालना है। ये आपके सामने क्वेश्चन है। आप मुझे ये बताओ, आपके पास ए अनुपात बी दिया, बी अनुपात सी दिया हुआ और सी अनुपात डी आपके सामने दिया हुआ, आई समझ। उसके बाद आपको ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी आपको निकालना। देखना किस प्रकार से आप इस क्वेश्चन को करोगे। सबसे पहले जो आपको निकालना उसे लिख लो भाई, ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी। अब ए अनुपात बी का मान कितना दिया भाई, 2:3 दिया भाई। बी अनुपात सी का मान कितना दिया, 4:5 और सी अनुपात डी का मान कितना दिया, 6:7 ये दिया भाई, ठीक है। तो आपने लिख लिया। अब ये बताओ, ये 3 है तो इसके सामने इसके बराबर में स्थान खाली पड़े भाई, 2 स्थान खाली पड़े तो इस 3 को खिसका दो भाई। इस प्रकार से मैंने खिसका दिया भाई। इसी प्रकार से ये 4 के सामने का स्थान खाली है तो मैंने 4 को ऐसे खिसका दिया भाई। और 5 के इस साइड का स्थान खाली है तो मैंने इसे भी खिसका दिया भाई। इसी प्रकार से इस 6 को खिसकाया तो 6 और 6 ये आया भाई। मैंने ऐसे कर दिया। अब सबसे पहले आप क्या करोगे, गुणा कर लो। आप सबसे पहले मुझे ये बताओ, आपने करा गुना इसका, 2 देखो 2 चौक 8 और 8 छंग 48 आया भाई। 3 चौक 12 और 12 छंग 72 आया भाई। 3 पंजे 15 और 15 छकी 90। 3 पंजे 15, 15 सत्ते 105 ये आया भाई। अब आपके पास अनुपात क्या आया, 48, 72, 90 और 105 आया भाई। इसमें कुछ कटने वाले नंबर हैं तो उसे काट लेंगे भाई। देखो 3 से सब चीज कटती है भाई। 16 तिये 48, ठीक है। 24 तिये 72, 30 तिये 90 और 3 तिया 9, 3 पंजे 15, 35 तिया 105 आया भाई। तो जो कॉमन होता है ना भाई अनुपात के अंदर 3 कॉमन था, मैंने 3 काट दिया तो आया कितना, 16, 24, 30 और 35। अब इन संख्याओं में कोई भी ऐसी संख्या नहीं है जो कॉमन होगा, तो इसलिए अनुपात क्या होगा इसका, ये होगा भाई, ठीक है। एक और देखना इसी प्रकार का क्वेश्चन आप कैसे करोगे। देखिए क्वेश्चन नंबर 2, यदि ए अनुपात बी अनुपात सी का मान 2:3:5 और बी अनुपात सी अनुपात डी इसका मान है 6:7:8, तो ए अनुपात बी अनुपात सी का आपको क्या निकालना भाई, आपको मान निकालना, ठीक है। तो आप लिख लो ए अनुपात बी
अनुपात सी। आया भाई? और क्या नहीं, डी भी निकालना भाई, अनुपात डी भी निकालना है। ठीक है, ये आपको निकालना है भाई। ठीक है, तो ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी आपको निकालना। तो सबसे पहले आपने ये लिख लिया, जिस का रेशो दे रखा सबसे पहले वो लिख लो। ए बी सी का रेशो कितना दे रखा भाई? 2:3:5 ये दे रखा भाई। और इसी प्रकार से बी सी डी का रेशो कितना दे रखा? 6, 7 और 8, ये आपको अनुपात दे रखा। अब ये बताओ 6 के सामने का स्थान खाली है तो 6 किसका आ दिया भाई? 5 के सामने का स्थान खाली है तो आपने 5 ऐसे किसका दिया? ठीक है, 6 दूनी 12, 6 तिये 18, 7 पंजे 35 और 8 पंजे 40। आया भाई? ये आ गया। तो इस रेशो के अंदर, इस अनुपात के अंदर क्या ऐसी कोई संख्या जो कटती है भाई कॉमन है? वो नहीं है कॉमन, कोई भी संख्या इसमें कॉमन नहीं है। तो यानी कि आंसर क्या हुआ? ए अनुपात बी अनुपात सी अनुपात डी का जो आंसर हुआ ना भाई, वो 12, 18, 35 और 40, ये आपका फाइनल आंसर हुआ भाई। बोलो बात समझ में आई या नहीं आई? ठीक है, देखना टाइप ई। टाइप ई पर किस किस प्रकार क्वेश्चन बनते हैं जरा देखना भाई। टाइप ई, ठीक है, देखना टाइप ई पर किस किस प्रकार क्वेश्चन बनते हैं। 16:32 समानुपात का निशान है, ये समानुपात का चिन्ह है। 42:a। तो a का मान इसके अंदर आपको बताना है। ये आपके सामने क्वेश्चन है कि 16:32 और 42:a। तो a का मान इसके अंदर ज्ञात करना। सबसे पहली बात तो मैं आपको बता दूं, अनुपात का मतलब क्या होता है? बटे से, यानी कि 16 बटे क्या है? 32 है। और समानुपात का मतलब क्या होता है? बराबर। समानुपात मतलब समानार्थी, समानार्थी। आया भाई? तो यानी कि अगर ये इसका संबंध इसके साथ में ना, तो इसका संबंध इसके साथ में समान संबंध रखता है भाई। ठीक है, यानी कि 16:32 बराबर किसके होगा? 42 बटे किसके? a के बराबर होगा। तो मुझे आप ये बताओ, 16 एकम 16, 16 दूनी 32, a की गुणा आप इधर करोगे तो a एकम a, और 2 की गुणा इधर करोगे तो 42 दूनी 84। तो a का मान कितना है भाई? 84। बोलो ये समझ में आया क्वेश्चन? क्वेश्चन समझ आओगा भाई, क्वेश्चन समझ में लाना पड़ेगा आपको। अगर पेपर निकालना तो क्वेश्चन आपको समझने पड़ेंगे, बार बार देखने पड़ेंगे क्वेश्चन। ठीक है, तो देखना नेक्स्ट क्वेश्चन देखना भाई। अगला क्वेश्चन देखना, क्वेश्चन नंबर 4। a अनुपात b बराबर दे रखा 4:3 हो तो आपको आंसर निकालना a² प्लस b² अनुपात a² माइनस b² का मान क्या होगा? ये अनुपात क्या होगा इसका, ये आपको निकालना। तो मुझे ये बताओ, अनुपात एक ऐसी संख्या होती है जिसके अंदर कॉमन संख्या नहीं होती नहीं ना भाई। तो मुझे ये बताओ, मैं कह सकूं कि a का मान इसमें क्या है? 4 है, और b का मान कितना है? 3 है। अगर मैं इसे ऐसे लिख दूं a बटा b बराबर है, तो मैं कह दूं कि 4/3 है। a का मान इसके अंदर कितना है? 4, और b का मान कितना है इसके अंदर? 3। तो इसी प्रकार से मुझे ये बताओ, आप a का मान आपने रखा 4 और इसका स्क्वायर कर दिया, प्लस b का मान रखा 3 और 3 आपने 3 का स्क्वायर कर दिया, अनुपात a का स्क्वायर यानी कि 4 का स्क्वायर माइनस 3 और यानी कि 3 का स्क्वायर। ये हो गया भाई। ठीक है, तो 4 चौक 16 और 3 तिया 9। इसी प्रकार से 4 चौक 16 माइनस के 9, ये हुआ भाई। 16 और 9 कितना? 25, और 16 में से 9 गया कितना? बचे कितना भाई? 16 में से 9 जाकर 7। तो आपका आंसर क्या रहा? 25:7 आपका क्या बन गया भाई? इसका आंसर बन गया। ठीक है, एक और देख लो इसी प्रकार का क्वेश्चन।
ठीक है, ग्रुप डी में इस प्रकार का एक क्वेश्चन आया था। देख लो क्वेश्चन क्या था, एक और देख लो आप इसी प्रकार से। यदि x अनुपात y बराबर 3:1 हो तो x की घात 3 माइनस y की घात 3 अनुपात x की घात 3 प्लस y की घात 3 का आपको मान बताना भाई क्या है, ये आपको आंसर निकालना। मुझे ये बताओ x का मान कितना है इसके अंदर 3 और y का मान कितना है इसमें 1। तो x का मान आपके पास 3 है तो आप 3 का स्क्वायर 3 का क्यूब कर दोगे भाई, माइनस y का मान 1 है तो इसका क्यूब हो गया अनुपात इसका 3 मान है तो आपने 3 का क्यूब प्लस 1 का क्यूब करते आपने ये 3 का क्यूब करोगे 3 3 9 3 27 होता है भाई, और माइनस 1 अनुपात 3 3 9 3 27 और प्लस का 1 हुआ भाई। 27 में से 1 गया कितना बच गया भाई 26 और 27 में 1 जोड़े कितना हो गया भाई 28 आया भाई। अब इसमें कुछ संख्या कॉमन है तो कॉमन संख्या कट जाती है, मुझे ये बताओ 2 कॉमन है इसमें, हाँ है, तो 2 से काट दिया आपने 13 बारी और 2 से काट दिया आपने 14 बारी, तो आपका आंसर कितना आ रहा भाई 13:14 आपका इस क्वेश्चन का आंसर हुआ। ये क्वेश्चन समझ में आया है नहीं, ठीक है, एक बार स्क्रीनशॉट ले लो आप। अब देखते हैं टाइप एफ पर किस किस प्रकार क्वेश्चन बनते हैं, जरा देखिए, ठीक है। टाइप एफ क्वेश्चन हो गए आपके 5, क्वेश्चन नंबर 6, ठीक है। इसमें आपको 9 और 16 का तृतीय अनुपात आपको बताना, तृतीय अनुपात, तृतीय अनुपात मतलब थर्ड प्रपोर्शन क्या होगा, तृतीय अनुपात 9 और 16 का तृतीय अनुपात आपको बताना। तो देखो तृतीय अनुपात निकालते कैसे, सबसे पहले अगर वो रेशो आपको निकालना होगा, तृतीय अनुपात अगर आपको निकालना होगा तो इन्हें दोनों संख्याओं का सबसे पहले आप कर लो गुणा, दोनों संख्याओं को गुणा करा और इसका कर दो वर्गमूल, आया भाई। मुझे बताओ 16 नंबर कितना होता है, 16 नंबर 144 और 144 किसका वर्गमूल होता है भाई 12, आया भाई। तो इसका तृतीय जो अनुपात आया वो कितना आया भाई 12, आया भाई। इसी प्रकार से एक क्वेश्चन और देखो, इसी प्रकार से भाई सेम टू सेम क्वेश्चन, ये ग्रुप डी के पेपर में क्वेश्चन आया था भाई तृतीय अनुपात पर। एक और देखो इसका, देखो ये मैंने संख्या लिया 5 और 20, 5 और 20 का तृतीय अनुपात आपको बताना, वो रेशो बताना आपको थर्ड रेशो। तो थर्ड रेशो क्या होगा, सबसे पहले 5 और 20 का आप गुणा कर लो भाई और उसके बाद आप उसका क्या कर लोगे भाई वर्गमूल। तो मुझे बताओ 20 पंजा 100 और 100 किसका वर्गमूल होता है भाई 10 का। तो आया आंसर कितना, तृतीय अनुपात 10। उम्मीद है आप सभी को क्वेश्चन समझ में आया होगा। अगर आपको वीडियो अच्छा लगा हो तो लाइक करें और चैनल को सब्सक्राइब जरूर करें। धन्यवाद।